हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। जय माता दी। कैसे हैं आप सब? आई होप अच्छे होंगे एंड मैं भी बहुत अच्छी हूँ। अभी हम लोग जा रहे हैं इनके बाइक का टायर चेंज करवाने के लिए, क्योंकि इतने दिन से ये सब पेंडिंग पड़ा था। तो मैंने सोचा व्लॉग भी बना लेती हूँ। ये हम पहुँच गए टायर के शोरूम में और ये बैठा है अयांशु, हमेशा की तरह मस्ती करता हुआ। और ये देखिए इसकी मस्तियाँ, कहीं एक जगह टिक कर ही बैठ ही नहीं सकता, उछल कूद लगी रहती है इसकी हर जगह। और यहाँ पर हो रहा था इनके बाइक का टायर चेंज। इन्होंने अपना, इतनी नॉलेज तो मेरे को है नहीं कौन सी कंपनी का क्या लगवाया, बट हाँ अब पहले से बेटर हो। टायर चेंज कराने के बाद हम लोग आ गए थे सीट कवर लगवाने, और देखिए अब सीट कवर भी लग चुका है। अब गाड़ी हो गई बिल्कुल मस्त। आ गए हैं घर सामान वगैरह लेके। तो काफ़ी देर पहले गए थे, मैं बिज़ी हो गई थी सामान सारा एडजस्ट करने में। सारा मैंने अपनी अपनी जगह राशन लगा दिया। और अयांशु देखो क्या लेकर आया है, दिखाओ अयांशु। ये देखो, खोल के दिखाओ। खोल के दिखाओ। ये पता नहीं क्या मिसाइल जैसा कुछ है। घर है। घर नहीं बेटा, मिसाइल है। तो ये खेलने का है टॉय। इसको ये पसंद आया है इसलिए ये ले लिया और बस। गर्मी इतनी ज़्यादा हो रही है, बस अभी मेरे को जाना। हाँ ये देखो, ये देखो अभी ये जाना है मीटिंग में, तो बस मैं इनके कपड़े वगैरह रेडी करूँगी। ये नहाने जा रहे हैं और उससे पहले इन्होंने ये बनवाई है पापड़ी और मेरे लिए भेजी है अंदर। मैं खाती हूँ इसको। अच्छी है। गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, नेक्स्ट डे हो गया है और बारिश हो रही है यहाँ पे बहुत तेज़। ये देखो मौसम आज का, और ये अचानक से हुई है, अभी तक ऐसा कोई मौसम नहीं था। बहुत अच्छा मौसम हो गया है। तो हमारे बच्चे, अयांशु गुड मॉर्निंग, से गुड मॉर्निंग एवरीवन। इधर देख के बोलो ना, गुड मॉर्निंग एवरीवन। बाबू नहीं, गीले मत हो। बारिश में नहाने चलो चलो। चप्पल पहनो बेटा, चप्पल पहनो। यस, ये ले अपने दोनों गिलास चलो। सावन की पहली बारिश है ना। सावन लगा ऊपर ऊपर, नीचे नहीं ऊपर। और छोटा सा ट्रेजिडी हो गई है हमारे घर में। नोनू का एक्सीडेंट हो गया है। दिखाओ कहाँ लगी चोट। ये देखो सोना बाबू को चोट लग गई। और कहाँ लगी है? पैर में लगी है, वो दिखा नहीं सकते। क्यों नहीं दिखा सकते? दिखेगी नहीं ना कैमरे में। ये यही बात होती है, अभी तक पड़ा नहीं हुआ। ये वो बन गया बात। लगी कैसे, एक कुत्ते को बचाने के चक्कर में बगल में बेचारे नोनू को चोट लग गई और गाड़ी भी थोड़ी सी डैमेज हो गई है। शक्ल देखो, रोना आ रहा है। सुबह फिंगर रेडी हो रहे हैं चाय के साथ। ये फ्रोजन फिंगर है।
बाय पापा जी, बाय। गोलियां क्या तोलिया यहाँ मिला रखा वो खा ले। वो बाय कर रही है। प्रिशा बाय कर दो पापा जी को। बाय बाय। रो के क्यों कर रहे हो? बाय बाय। अच्छा मेरे पास आओ, मेरा सोना बाबू आओ। माँ माँ, उसको लग रहा है जा रहे हो ना, रो रही है। दोपहर के 2:30 बज रहे हैं और अंशु ट्यूशन से आकर रेस्ट कर रहा है। प्रिशा भी सो रही है। बच्चे सवेरे जल्दी उठ गए थे तो अब इस टाइम तो नींद आनी थी इनको, तो अब ये सो रहे हैं। इनको देख देख के मुझे भी आंखें भारी हो रही है मेरी भी, तो मैंने सोचा मैं भी रेस्ट कर लेती हूँ। उससे पहले आप लोगों से कुछ बातें करनी थी। बड़े दिन से व्लॉगिंग नहीं कर पा रही हूँ, अपलोड नहीं कर पा रही हूँ व्लॉग, उसके लिए आई एम रियली रियली सॉरी। मैं व्लॉगिंग इसलिए नहीं कर पा रही थी, उसके 2 रीज़न्स थे। पहला तो ये, मेरे फ़ोन में कुछ दिक्कत हो गई थी, फ़ोन मतलब ख़राब हो गया था मेरा, तो वो अब ठीक है। और दूसरा रीज़न ये है कि मेरे व्लॉग का जो थोड़ा मैं एडिटिंग जिस तरीके से करती हूँ, मेरा स्टार्टिंग और जो एंडिंग है ना, वो मुझसे डिलीट हो गया था। तो बिना स्टार्टिंग और एंडिंग के मैंने पहला व्लॉग तो डाल दिया था एडिट करके, बट अजीब सा लगता है ना, हम किसी तरीके से एक काम को सीक्वेंस वाइज कर रहे हैं और फिर वो एक तरीके से सिस्टम से जो काम करते हैं, वो सिस्टम मेरा थोड़ा सा डिसबैलेंस हो गया था, इसलिए मैं व्लॉग भी अपलोड नहीं कर पा रही थी और मुझे टाइम नहीं मिल रहा था वो इंट्रो बनाने का व्लॉग का। फिर मैंने आयांशु के पापा से बोला कि आप मुझे बना कर दो, तो उन्होंने कल ही मुझे इंट्रो बना कर दिया है। हमारे व्लॉग का न्यू इंट्रो बनाया है, तो बस इसीलिए मैंने फिर से व्लॉग शुरू, इसीलिए मैं व्लॉग नहीं कर पा रही थी, कुछ अपलोड नहीं कर पा रही थी। ये देखो बच्चे सो रहे हैं दोनों, आयांशु और प्रिशा दोनों सो रहे हैं। हाँ, रेस्ट करके हम लोग उठ चुके हैं और अभी अगर मैं आपको टाइम बताऊंगी तो आप सीरियसली हंसेंगे। उठ गई थी मैं जब ये आए थे और हम लोग 8 बजे रात शाम को फिर सो गए, क्योंकि नींद पूरी हुई ही नहीं थी। सुबह हम 4:30-5 बजे करीब उठ गए थे, उस चक्कर में फिर हम तब से जगे ही हुए थे और अभी बज रहे रात के 2। अभी हमारी आँख खुली है तो मेरी प्रिशा उठ गई है, प्रिशा भी उठी है अभी है ना। तो कल इन्होंने पापा जी की फ़ोटो फ्रेम करवाने के लिए दी थी, ये गए हैं ऊपर मम्मी जी को दिखाने, नीचे आएंगे तो फिर मैं आपको भी दिखाऊंगी। और अब लग रही है भूख, क्या बनाया जाए ये सोच रही हूँ। रात के 2 बजे, खैर हमारा तो ऐसे चलता है, हम 3 बजे 4 बजे ऐसे ही खाना खाते हैं। कभी हमारा रूटीन और भी ज़्यादा बिगड़ जाता है। पिछले दिनों तो बहुत ज़्यादा बिगड़ गया था, हमने उसको नॉर्मल करने के लिए धीरे धीरे ठीक किया है अभी रूटीन। तो अभी खाना खाएंगे, देखती हूँ क्या बनाया। ये रही पापा जी की फ़ोटो फ्रेम करवा के लेकर आ चुके हैं। ये पहले भी थी फ़ोटो तो हमारे पास, बट वो ऊपर लग गई थी इसलिए हमारे पास नीचे नहीं थी। यही फ़ोटो का पेपर था सिर्फ, आप लोगों ने देखा भी होगा हमारे व्लॉग्स में, तो हमने इसको अब करवा लिया है फ्रेम। ये देखो अब सुबह रात के 2 बजे फिर से बारिश शुरू हो गई आज।
अच्छे लग रहे हैं? बढ़िया एकदम। ऋषा को खिलाओ। ऋचा भी खड़ी है। आहा, गरम है? नहीं गरम नहीं। ठंडे हो गए। मेरे पास थोड़े से लेफ्ट ओवर राइस पड़े थे, पड़े नहीं मतलब रखे थे। हाँ जी, वो खाने को मांग रही है, तो गरम करती तो उसमें वही स्वाद होता, इसलिए मैंने थोड़ा सा तड़का दिया क्विक सा, और मैं खाती हूँ। इन्होंने तो अच्छा रिव्यू दिया है कि अच्छा लग रहा है खाने के बाद। थोड़ा चेंज आया, और जो बटर का स्वाद आ रहा है ना, जुच्चू बहुत बहुत बढ़िया। पीछे जुच्चू, ये देख, ये देख। और आयांशु भी सो ही रहा है। खाना वाना सब हमने खा लिया है, और अब बज रहे हैं रात के 3। कल से चलता आ रहा है ये व्लॉग, तो अब इस व्लॉग को करती हूँ मैं यहीं पर एंड। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक शेयर ज़रूर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें, नहीं किया है तो बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, और भी अच्छे अच्छे व्लॉग्स देखने के लिए बने रहिए हमारे चैनल मिस्टर एंड मिसेस सैनी व्लॉग्स में। एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग। बाय बाय।